इतना ही गाइस, ये देखो ये कलर तुमने देख ली, ये कलर देखो कितना ही फायदा है। और तुम इधर वाला कलर देखो, इधर बस काम पड़ना बट इसका ये वाइट है शर्ट। और ये गाइस ये इस पे रेक मार लग चुका है, उस पर भी लगने वाला भी रेक मार ये लगा दिया मैंने। और इस पे हम धूप में रेक मार लगाएंगे भाई। ये देखो गाइस जैसे हम मतलब कि ये देखो जैसे ये ख़राब खरूब है वगैरह सारा देखना कुछ करके ये देखना पड़ता है तेल के